हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल गार्डनिंग एट होम। और फ्रेंड्स, जैसा कि मानसून आ गया है और आज का जो मेरा ये वीडियो है हमारे एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट पे है जो हमारे रेनी सीज़न में फुल ब्लूमिंग देता है और हमारे गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाता है। तो फ्रेंड्स, मानसून में हमारे फ्लावर्स काफ़ी अच्छे से ब्लूमिंग भी करते हैं और हमारा गार्डन बेहद खूबसूरत भी लगने लगता है। और ये देखिए अलमांडा कितने अच्छे से ब्लूमिंग कर रहा है। और ये हमारा हिबिस्कस। तो मानसून आते ही हमारे रोजेज़ भी काफ़ी अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं। इधर येलो रोजेज़, इधर वाइट और रेड, और ये एक और येलो की वैरायटी है और ये पिंक वाला भी ओपन हो रहा है। इधर भी ये रेड वाला। तो फ्रेंड्स, मानसून आते ही हमारे गार्डन की खूबसूरती भी बढ़ जाती है, फ्लावर्स काफ़ी नंबर्स में आने लगते हैं। और ये अपराजिता का, हमारी प्यारी प्यारी गिलेडिया सारी कलर्स में काफ़ी अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, गिलेडिया के साथ ही अब हम चलते हैं अपने उस फ्लावर प्लांट पे जिसके बारे में मैं ये वीडियो बना रही हूँ। और फ्रेंड्स, वो है हमारा रेन लिली का। तो रेन लिली हमारे बरसात में फुल ब्लूमिंग देता है। और फ्रेंड्स, पता नहीं कैसे इसको पता चल जाता है कि बारिश का मौसम आ गया है। और जैसे ही बारिश की एक दो फुहार ही, एक ही दो बारिश होती है और ये बिल्कुल फ्लावरिंग पे आ जाता है फ्रेंड्स। तो इसके लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र हमारा रेन का पानी ही है, जो बरसात की पानी से ही ये बिल्कुल फ्लावरिंग पे आ जाता है। और देखिए बेहद खूबसूरत सा मांडेविल्ले भी आज मेरे गार्डन में ओपन हुआ है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अपने रोज़ेस को देखते हुए। देखिए बिल्कुल गर्मी से राहत पाए हुए हमारे प्लांट्स। तो देखिए हमारा रेन लिली भी कितना फुल ब्लूमिंग पे है इस समय। और बिल्कुल मानसून में ये आपके गार्डन की खूबसूरती को बढ़ाता है फ्रेंड्स। और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं इसके फ्लावर्स, मुझे तो बहुत ही पसंद हैं। और कई सारे कलर्स में आते हैं ये। मेरे पास ये वाइट कलर में है और इसमें पिंक, येलो और कई वैरायटी आती है। और फ्रेंड्स, मुझे अगर मिला इसमें का दूसरा कलर तो मैं दूसरा भी परचेज़ ज़रूर करूँगी, पर मेरे लोकल नर्सरी में मुझे इसके दूसरे कलर्स मिले नहीं थे। और अगर मुझे ये कहीं भी मिला तो मैं ज़रूर परचेज़ करूँगी इसके डिफरेंट कलर्स। और ये प्लांट फ्रेंड्स ऐसा है कि हम एक बार ले लेते हैं और साल दर साल हमारे गार्डन में ये बना रहता है। और ऐसा नहीं है कि बस ये बरसात में ही ब्लूमिंग करता है, और बरसात के बाद भी ये आपके गार्डन में ग्रीनरी ऐड करता रहता है। और ये देखिए कितने ही सारे बर्ड्स इसमें आए हुए हैं, काफ़ी नंबर्स ऑफ बर्ड्स आए हुए हैं। और बिल्कुल बरसात में ये फुल ब्लूमिंग हमारा करता है। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा केयर और प्रिकॉशन की कोई भी ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और इसके लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र हमारा बरसात का पानी ही है। और जब भी आप फ्रेंड्स इसके प्लांट को लेके आएँ फ्रेंड्स, इस समय तो इसके बल्ब जो है नहीं लगते, ये बल्ब से ग्रो होता है। और अगर आप इसका बल्ब लगाना चाहें तो फरवरी में इसके बल्ब को परचेस करके लगा सकते हैं और आपका रेनी सीज़न तक, मानसून आने तक ये ब्लूमिंग करने लगेगा। और फ्रेंड्स, अब जो है ये हमारा, अगर आपको ये लेना है तो आपको प्लांट ही लेना पड़ेगा नर्सरी से। और कई सारे कलर्स में, जैसे मैंने कहा कि आता है। और बेस्ट फर्टिलाइज़र इसके लिए बरसात का पानी ही है। तो जब भी आप इसे परचेस करके लेके आएँ या फिर आप इसके बल्ब को अगर आप ग्रो करते हैं तो अपने गार्डन सॉइल में कंपोस्ट और रेत की मात्रा बिल्कुल मिला लें अच्छे से। 30%
सैंड, 30% कंपोस्ट और 30% सैंड मिला लें, ताकि इसके बल्ब जो है नीचे से मल्टीपल हो पाएँ। जितनी पोरस मिट्टी इस फ्रेंड्स इसकी रहेगी, उतने ही बल्ब्स ज़्यादा मल्टीपल होंगे और उतनी ही इस प्लांट्स बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा और बुशी होगा। और जितना ये प्लांट बुशी होगा, उतना ही आपको फ्लावरिंग काफ़ी अच्छे से देगा, उतने ही इसमें बर्ड्स आएंगे। और फ्रेंड्स, ये मेरा प्लांट पिछले साल का ही था, लेकिन ना मैंने इसे बिल्कुल सेपरेट नहीं किया, और छेड़छाड़ करने से फिर शायद फ्रेंड्स ये भी थोड़ा स्ट्रेस में आ जाता और इस समय फ्लावरिंग नहीं देता। तो फ्रेंड्स, बरसात के बाद जब भी आप अगर इसका प्रोपोगेशन, आपके पास ये प्लांट है और आप इसे मल्टीपल करना चाहते हैं एक प्लांट से कई प्लांट में, तो जब इसके फ्लावर्स के आने का समय ख़त्म हो जाए, बरसात के बाद आप इसका प्रोपोगेशन कर लीजिए और अपने कई सारे प्लांट्स, इसके बल्ब नीचे से निकाल के कई सारे प्लांट्स अलग अलग प्लांटर में बैठा दीजिए। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट सीज़न तक आपके कई सारे प्लांट्स भी रेडी हो जाएंगे और आपका प्लांट बुशी भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने एक बार सोचा भी था कि मैं फरवरी में इसे सेपरेट करूं, लेकिन उस समय फ्रेंड्स मेरा ये प्लांट, जैसा कि मैंने कहा, ये मेरा अभी ये दूसरे ईयर का ही है प्लांट, तो बहुत ही ज़्यादा बुशी नहीं था ये, इसलिए मैंने इसे सेपरेट नहीं किया है। और समर में ये बहुत ही बुशी हो गया और बहुत ही अच्छे से वेल ग्रो हो गया। और अब मैं इसकी जो प्रोपोगेशन है, इसके बल्ब को मल्टीपल जो नीचे से काफ़ी सारे हो गए हैं, इसके मानसून के बाद मैं इसे कई सारे प्लांटर में अलग अलग सेपरेट बैठा दूंगी, ताकि नेक्स्ट सीज़न तक मेरा कई सारा फ्लावर प्लांट ये रेडी हो जाए, कई सारे। और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, खिले हुए बिल्कुल इतना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स कि मैं आपको क्या कहूँ। बिल्कुल मेरे गार्डन का सेंटर पॉइंट है इस समय ये लिली। तो आप भी अपने गार्डन में, अगर आपके पास नहीं है तो ज़रूर इसे शामिल करें। इस समय नर्सरी में ये आपको अवेलेबल होगा कई सारे कलर्स में। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा, इसे ज़्यादा कंपोस्ट और फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है, और मैंने इसकी सेंट के बारे में भी बात आपको बता ही दी। और ये हमारा बरसात का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। बल्ब से मल्टीपल होता है, बल्ब से ग्रो होता है, और बल्ब ग्रो करने का टाइम आपका फरवरी है। और अगर आपको आपके पास ये प्लांट है, आपको मल्टीपल करना है, कई सारे प्लांट करने हैं, तो बरसात के बाद आप सितंबर में इसके बल्ब को अलग कर दीजिए और कई सारे प्लांटर में अलग अलग सेपरेटली बैठा दीजिए, और आपके कई सारे प्लांट नेक्स्ट मानसून तक रेडी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये कुछ बातें थी हमारे रेन लिली पे। और फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें ज़्यादा फ्लावरिंग लेनी है, तो जब भी इसके प्लांट्स की ये जो फ्लावर्स हैं आकर चले जाएं, तो आप इसकी पिंचिंग करते रहें, ताकि इसके नए नए प्लांट्स और नए नए फ्लावर्स निकलते रहें। बस इसके ढेर सारे फ्लावर पाने का बस यही तरीका है। और अगर आप इसमें थोड़ा लिक्विड फर्टिलाइज़र जैसे आप अपने बाकी सारे प्लांटर में ऐड करते रहते हैं समर में, तो इसमें भी आप डालते रहें। वर्मी कंपोस्ट डाल दें, और रेनी सीज़न आने से पहले इसमें कंपोस्ट और बनाना पील वगैरह इसमें डाल दें, ताकि ये आपको रेनी सीज़न में काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग दे। तो फ्रेंड्स, मैंने तो ऐसा कुछ भी खास इसमें फर्टिलाइज़र ऐड नहीं किया है, लेकिन फिर भी देखिए मेरी फ्लावरिंग कितनी अच्छी है और फ्लावर बर्ड्स कितने सारे हैं। और मैंने बस जैसे मैंने अपने सारे प्लांटर्स में मैं मंथली ड्राई कंपोस्ट डालती हूँ, सेम मैंने ये डाला। और जो मैं हर 15 दिन पे लिक्विड फर्टिलाइज़र डालती थी अपने समर में, वो मैंने इसमें डाला था, और कोई भी खास मैंने इसकी एक्स्ट्रा केयर नहीं की है। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा बेहद खूबसूरत रेन लिली का प्लांट, और मैं सजेस्ट करूँगी अगर आपके पास ये नहीं है तो प्लीज़ इसे अभी नर्सरी से लेके आएँ। ओके फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा ये फुल इन्फॉर्मेशन अगर अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। और रेन लिली पे अगर आपको कोई भी अलग से जानकारी चाहिए, तो आप बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का भी एंड कर रही हूँ, और आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो का टॉपिक पसंद आया होगा। Okay friends, thanks for watching my video. Happy gardening to all of you friends. Bye.